अस्सलामुअलैकुम जनाब, कैसे मिजाज हैं आप सबके। उम्मीद है खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं एजे इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है आमिर। प्यारे दोस्तों, आज पेशे खिदमत है होम अप्लायंसेज रिपेयरिंग सीरीज की एक और वीडियो, जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप एक खराब वॉशिंग मशीन को किस तरह से खुद रिपेयर कर सकते हैं, कैसे उसका फॉल्ट ट्रेस कर सकते हैं और कैसे आप घर बैठे खुद उसकी मुरम्मत कर सकते हैं। तो अगर आप वॉशिंग मशीन की मुकम्मल रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखते रहिए। तो दोस्तों, ये जो वॉशिंग मशीन आपको नजर आ रही है अपने सामने, इसका बेसिकली मसला ये है कि आप देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही इसके जो है वो स्विच को ऑन किया है तो इसकी लाइट तो जल रही है, यानी कि इसके अंदर बिजली तो आ रही है। लेकिन जब मैं इसको 1 वे या 2 वे के ऊपर रखकर इसके टाइमर को घुमाता हूँ, इसको चलाने की ऑन करने की कोशिश करता हूँ, तो इसका ये जो चक है ये घूमता नहीं है। बस आप सुन सकते होंगे कि एक घू घू की आवाज आ रही है, लेकिन मोटर चल नहीं रही, यानी कि ये वॉशिंग मशीन काम नहीं कर रही। तो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि हमने किस तरह से स्टेप बाय स्टेप इसकी ट्रबल शूटिंग करनी है, कौन कौन से स्टेप्स को हमने फॉलो करना है, जिससे हम इसका फॉल्ट ट्रेस कर पाएंगे कि आखिर ये वॉशिंग मशीन क्यों काम नहीं कर रही। प्यारे दोस्तों, हमेशा याद रखें कि जब भी किसी बिजली से चलने वाली होम अप्लायंस को चेक किया जाता है तो उसका जो सबसे पहला स्टेप होता है वो ये होता है कि आपने उस अप्लायंस की जो सप्लाई वायर है, जो उसकी ये जो तार है और उसके साथ जो मुत्तसिल प्लग है, इसको आपने सबसे पहले चेक करना होता है कि कहीं ये तार या ये जो प्लग है ये अंदर से ब्रेक तो नहीं है, ये खराब तो नहीं है कहीं। लेकिन इस वॉशिंग मशीन के केस में दोस्तों आपने देखा है कि यहाँ पर ये जो वॉशिंग मशीन की लाइट है ये इंडिकेट कर रही है, ये जल रही है, तो इसका मतलब ये है कि वॉशिंग मशीन की ये जो तार है सप्लाई की ये बिल्कुल ठीक है। तो अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस वॉशिंग मशीन की ना चलने की 3 वजूहात हो सकती हैं, 3 प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, 3 मसाइल हो सकते हैं या 3 फॉल्ट्स हो सकते हैं। वो ये है कि या तो यूं हो सकता है कि इस वॉशिंग मशीन का ये जो फ्रंट पैनल आपको नजर आ रहा है, इसके पीछे जो वायरिंग है वो खराब हो सकती है, कोई वायर कहीं से डैमेज हो सकती है, ओपन हो सकती है। दूसरी वजह दोस्तों ये हो सकती है कि इस वॉशिंग मशीन की मोटर के साथ जो कैपेसिटर लगा हुआ है वो हो सकता है कि खराब हो चुका हो, ओपन हो चुका हो या पुराना हो चुका हो, तो उसको भी हम चेक करेंगे। और तीसरी वजह दोस्तों इस वॉशिंग मशीन की मोटर हो सकती है कि हो सकता है मोटर खराब हो। तो अब मैं बारी बारी इन तीनों तरीकों से वॉशिंग मशीन को चेक करके इसकी प्रॉपर ट्रबल शूटिंग करके आपको दिखाता हूं कि हमने किस तरह से फॉल्ट को ट्रेस करना है। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक और चीज हम देख लेते हैं कि इसका ये जो 1 वे 2 वे बटन है, इसको सबसे पहले हम किसी एक साइड पे रख के उसके बाद टाइमर से घुमा के देख लेते हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो गूं गूं की आवाज आ रही है दोस्तों, ये बेसिकली बता रही है कि मोटर चलने की कोशिश तो कर रही है लेकिन चल नहीं पा रही। तो हम एक बार इसकी मदद करते हैं, इसको हाथ से घुमा कर देखते हैं कि कहीं ये चल तो नहीं पड़ेगी। तो अब इस तरह के केस में काम बंदे के ज़हन में यही वजह आती है कि इसका तो कैपेसिटर खत्म हो गया है, इसीलिए इसको स्टार्टिंग टार्क नहीं मिल पा रहा, इसीलिए नहीं चल रही। लेकिन इसी चीज को हमने वेरीफाई करना है कि क्या वाकई में कैपेसिटर जल गया है या कहीं वायरिंग या मोटर के अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो अब सबसे पहले दोस्तों हम इसकी करेंगे वायरिंग को चेक। और वायरिंग को चेक करने का दोस्तों तरीका ये है कि वॉशिंग मशीन के ऊपर जहां पर बटन लगे होते हैं, इसकी बैक साइड पे ये जो सारा पैनल है दोस्तों, इसको हमने किसी स्क्रू ड्राइवर की मदद से यहाँ से खोल लेना है। जब आप इस बैक पैनल को खोलेंगे तो आपको यहाँ पर टोटल जो है वो 4 चीजें नजर आएंगी, जिनमें से एक तो ये 1 वे 2 वे स्विच है, जिसकी मदद से आप इसकी सिलेक्शन को 1 वे या 2 वे करते हैं। दूसरे नंबर पे आपको इस तरह की ये एक बजर नजर आएगी जो कि टाइमर का टाइम पूरा होने के ऊपर आपने देखा होगा कि बजती है। उसके बाद तीसरे नंबर पे यहाँ पर आपको ये जो है ये टाइमर नजर आएगा, जिसको जब आप घुमाते हैं तो आपको इस तरह की जो है वो टिक टिक की आवाज जो है वो सुनाई देती है। और उसके साथ दोस्तों आपको एक 10 माइक्रोफैरेड का एक अदद कैपेसिटर नजर आएगा जो कि मोटर के साथ बेसिकली लगाया गया होता है। और मोटर की वायर्स और तमाम सप्लाई की वायर्स यहाँ से इस केबल के जरिए नीचे मोटर तक जाती हैं। तो अब मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं दोस्तों, तो बज़ाहिर जो वायरिंग है इस वॉशिंग मशीन की बैक साइड पे, ये देखने में सारी जो है वो ठीक ही लग रही है, तकरीबन कोई वायर कहीं से डैमेज नहीं है, ना ही टूटी हुई है, ओपन भी नहीं है। अब हमने अगला स्टेप ये करना है कि इस कैपेसिटर को दोस्तों हमने चेक कर लेना है कि क्या ये कैपेसिटर जो है वो ठीक है या फिर खराब है। और ये कैपेसिटर जो है बेसिकली मैं आपको बताऊं तो जो मोटर होती है उसकी स्टार्टिंग और जो रनिंग वाइंडिंग है उसके बीच में लगता है। तो यहाँ पर ये जिन 2 टर्मिनल्स के साथ यहाँ पर इसको लगाया गया है, इसको हम यहाँ से डीअटैच कर लेते हैं, रिमूव कर लेते हैं। और इसके अलावा दोस्तों मैं आपको मशवरा दूंगा कि जब भी आप इस तरह का कोई काम करें घर पे तो कोशिश करें कि कनेक्शंस को खोलने से पहले एक अदद जो है वो मोबाइल से तस्वीर ले लिया करें, ताकि आपको बाद में याद रहे कि आपने कौन सी तार कहां से उतारी थी। तो दोस्तों कैपेसिटर को चेक करने का तरीका ये है कि आपने सिंपल इस कैपेसिटर को 220 वोल्टेज जो है वो अप्लाई करने हैं किसी भी सॉकेट के जरिए। जैसे देखें कि मैंने इसको सॉकेट के अंदर इसकी दोनों तारें लगाकर उसके बाद यहाँ से मैं स्विच को ऑन करता हूँ तो ये कैपेसिटर अब चार्ज हो गया है। अब मैंने बस इसको सिंपल 2 या 3 सेकंड ऑन रखने के बाद
ऑफ कर देना है और उसके बाद आपने बिल्कुल एहतियात से इसकी दोनों वायर्स ऐसे उतार कर उनको आपस में शॉर्ट करना है। ये जैसे देखें, मैं जैसे ही इसको शॉर्ट करता हूं तो अभी आपने स्पार्किंग की आवाज भी सुनी और आपको यहाँ पर स्पार्क नजर भी आया होगा। तो ये स्पार्किंग की आवाज बेसिकली बताती है कि कैपेसिटर कितना चार्ज है। तो अभी ये अच्छा खासा स्पार्क था और आवाज भी थी, तो इसका मतलब है कि ये जो कैपेसिटर है ये बिल्कुल ठीक है। इस वॉशिंग मशीन के अंदर जो खराबी आई है, जो कि ये काम नहीं कर रही इसकी मोटर, तो उसकी वजह ये कैपेसिटर नहीं है। तो दोस्तों आपने यहाँ पर देख लिया कि इसका 2 वे स्विच तो वैसे ही ठीक है, बजर भी ठीक है, टाइमर भी सही है, इसकी वायरिंग भी जो है वो ठीक है और इस कैपेसिटर को भी हमने चेक कर लिया, ये भी वर्किंग कंडीशन में है, बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो अब इसका मतलब यह है कि इस वॉशिंग मशीन की जो मोटर है उसके अंदर ही कहीं खराबी है, जिसकी वजह से ये मोटर इसकी प्रॉपर जो है वो वर्क नहीं कर रही जब हम इसको ऑन करते हैं। तो अब मैं इस कैपेसिटर को वापस से इसकी पहली वाली पोजीशन के ऊपर यहाँ पर लगा देता हूँ। तो अब वायरिंग और कैपेसिटर तो बिल्कुल ठीक है दोस्तों। अब चेक करते हैं चलिए मोटर को। तो उसके लिए ये जो तारें नीचे जा रही हैं ये मोटर को जा रही हैं बेसिकली, और मोटर को चेक करने के लिए अब हमने वॉशिंग मशीन को लिटाना है। तो इसकी वायरिंग के बारे में अगर मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दूं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोई भी जो वॉशिंग मशीन की मोटर होती है उसके साथ हमेशा 3 तारें लगी होती हैं, यानी कि उसकी बॉडी से टोटल 3 तारें जो हैं वो आउट हो रही होती हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर ये नजर भी आ रहा है। तो अगर दोस्तों मैं आपको इसकी मोटर के बारे में बताऊं तो ये बेसिकली एक सिंगल फेज कैपेसिटर रन इंडक्शन मोटर होती है, जिसके अंदर जो है वो 2 वाइंडिंग्स होती हैं। एक होती है इसकी स्टार्टिंग वाइंडिंग और दूसरी होती है इसकी रनिंग वाइंडिंग, ये जिसको हम मेन वाइंडिंग भी कहते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर इसकी सर्किट डायग्राम के अंदर नजर भी आ रहा है। यानी कि ये जो वॉशिंग मशीन के साथ 3 तारें होती हैं, इनमें से एक तार सप्लाई को लेके जाती है, इन करती है, दूसरी जो तार होती है वो रनिंग वाइंडिंग की होती है या मेन वाइंडिंग की होती है, और जो तीसरी तार है दोस्तों ये स्टार्टिंग वाइंडिंग की होती है। और ये जो स्टार्टिंग और रनिंग वाइंडिंग की जो ये 2 तारें होती हैं, इनके दरमियान में ऊपर जाकर ये जैसे आप देख सकते हैं ये एक रेड कलर की और एक ये सिल्वर कलर की वायर जा रही है। तो इनके दरमियान में ऊपर जो है वो इसके पैनल में कैपेसिटर लगाया जाता है। तो अब दोस्तों हमने यहीं से बाहर से ही इसकी स्टार्टिंग और रनिंग दोनों वाइंडिंग्स को चेक करना है कि क्या ये दोनों वाइंडिंग में से कोई एक वाइंडिंग अंदर से ओपन तो नहीं होगी या फिर दोनों वाइंडिंग्स आपस में शॉर्ट तो नहीं होगी। इन दोनों वाइंडिंग्स को यहाँ से बाहर से ही चेक करने के लिए दोस्तों 2 किस्म के तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। उसके लिए या तो आपके पास जो है वो कोई भी डिजिटल मल्टीमीटर होना चाहिए, क्लैम मीटर भी हो सकता है, मल्टीमीटर भी हो सकता है, या फिर आपके पास इस तरह का सीरीज टेस्ट बोर्ड होना चाहिए। उसके लिए सबसे पहले मैं इसकी ये टेपें उतार लेता हूँ, तीनों टर्मिनल्स को आजाद कर लेता हूँ। और इससे पहले भी मैं आपको बताता चलूं कि जब भी आप ये काम करें तो आप पहले अपने मोबाइल से इसकी एक तस्वीर बना लें ताकि आपको याद रहे कि आपने कौन सी तार कहां से उतारी थी। और ये सीरीज टेस्ट लैंप दोस्तों आप खुद भी अपने घर में 40-50 रुपए के खर्चे से बना सकते हैं। इसकी वीडियो मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप चैनल विजिट करके देख सकते हैं। इसके अंदर बेसिकली ये होता है कि ये देखें ये 2 वायर्स हैं, जब भी हम किसी चीज को चेक करते हैं तो उसके साथ ये दोनों प्रॉब्स हम इसकी अटैच कर देते हैं। तो जब ये बल्ब जलेगा तो इसका मतलब होगा कि वो चीज वो सर्किट अंदर से क्लोज है, जब ये बल्ब नहीं जलेगा तो इसका मतलब होगा कि वो चीज अंदर से खराब है। तो अब मैं यूं करूंगा दोस्तों कि इसमें से ये जो सीरीज टेस्ट लैंप की दोनों वायर्स हैं इसमें से एक तार मैं लगाऊंगा इसकी इस मेन वाली तार के ऊपर, यानी कि जो मोटर की मेन फेज इन जो वायर अंदर जा रही थी, और दूसरी जो तार है दोस्तों वो मैं बारी बारी इसकी दोनों जो तारें हैं जो कि एक मेन और दूसरी स्टार्टिंग वाइंडिंग की है उसके साथ लगाऊंगा। तो ये देखें जैसे ही मैं इस पहली वाली के साथ लगाता हूं तो अब आप देख सकते हैं कि ये बल्ब जल रहा है। तो इसका मतलब है कि इस मोटर की ये वाली जो पहली वाइंडिंग है दोस्तों, जो मेन वाइंडिंग है, ये बिल्कुल ठीक है। तो अब उसके बाद ये जो दूसरी तार है दोस्तों ये मैं इसकी दूसरी वाली वाइंडिंग की तार के साथ लगाता हूं। तो ये देखें जब मैं इसके साथ लगा रहा हूं तो अब बल्ब जो है वो ऑन नहीं हो रहा, सीरीज टेस्ट लैंप ग्लो नहीं कर रहा। तो इसका मतलब है कि इसकी ये वाली वाइंडिंग तो बिल्कुल जो है वो ठीक थी, लेकिन ये जो दूसरी वाइंडिंग है दोस्तों, जो इसकी स्टार्टिंग वाइंडिंग है, ये अब जल चुकी है। इसकी वाइंडिंग अंदर से या तो ओपन हो चुकी है या बर्न हो चुकी है। तो यही वजह थी दोस्तों कि जब मैं इस मोटर को ऑन करता था तो वो सिर्फ एक मेन वाइंडिंग के ऊपर घूं की आवाज से कोशिश तो करती थी चलने की, लेकिन वो प्रॉपर रन नहीं कर पाती थी। इसके अलावा दोस्तों वॉशिंग मशीन की मोटर की रिपेयरिंग के हवाले से मैं आपको एक राज की बात बताता चलूं तो वो ये है कि अगर तो आपकी इस वॉशिंग मशीन की मोटर हुई सिल्वर वाइंडिंग में, जिसको लोग सिल्वर वाइंडिंग बोलते हैं, बेसिकली वो एल्युमिनियम और आयरन की डोपिंग होती है, अगर उस वाइंडिंग में हुई तो फिर तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसको रीवाइंड ना करवाएं बल्कि नई मोटर ले लें, क्योंकि इसकी सिल्वर टू कॉपर दोबारा से वाइंड करने के जो चार्जेस हैं वो मार्केट में तकरीबन आपको 2000 पे देखने को मिलेंगे। लेकिन नई मोटर अगर आप कॉपर में वाइंड हुई लेते हैं तो वो नई मोटर आपको 2600-2700 में मिल जाएगी, और इसके अलावा सिल्वर वाइंडिंग के अंदर यानी एल्युमिनियम वाइंडिंग के अंदर नई मोटर ही आपको 2000 में मिल जाएगी। लेकिन अगर आपकी ये जो वाइंडिंग है वॉशिंग मशीन की मोटर की, ये पहले से कॉपर में वाइंड हुई हुई है लेकिन फिर भी खराब हो गई है, जल गई है, तो फिर इसको रीवाइंड करने के चार्जेस 1800 रुपए होते हैं। लेकिन अगर आप नई मोटर लेते हैं तो ये ज्यादा बेहतर चीज है, क्योंकि नई मोटर में और वाइंड करने के चार्जेस में कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। नई मोटर आपको कॉपर वाइंडिंग के अंदर यही कुछ 2600 से 2700 या 2800 के दरमियान में देखने को मिल जाती है। अब अगला सवाल यह है कि पता कैसे चलेगा आपको कि ये जो वाइंडिंग
वाइंडिंग है ये सिल्वर में है या कॉपर में है। तो दोस्तों इसका बड़ा आसान सा तरीका है और वो ये है कि ये देखें, आप देख सकते हैं कि मैं किसी भी जो है वो टूल की मदद से, किसी पेचकस यानी कि स्क्रू ड्राइवर या किसी भी चीज की मदद से इसको जब स्क्रैच करने की कोशिश करता हूं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ऊपर जो कॉपर की टिनिंग चढ़ी हुई थी वो उतरना शुरू हो गई है और नीचे जो सफेद कलर का रंग है एल्यूमिनियम, जिसको लोग सिल्वर बोलते हैं, तो वो जो रंग है व्हाइट कलर का वो नीचे से नजर आना शुरू हो गया है। इसका मतलब है कि ये एक नाकिस क्वालिटी की 2 नंबर यहाँ पर वाइंडिंग की वायर इस्तेमाल की गई है। तो ये वाली जो वाइंडिंग होती है दोस्तों, ये बेसिकली एल्यूमिनियम वाइंडिंग है, जिसको लोग सिल्वर वाइंडिंग बोलते हैं, वो होती है। तो अब इस सिल्वर वाइंडिंग यानी कि एल्यूमिनियम वाइंडिंग के साथ जो मोटर होती है दोस्तों, इसकी जो बॉडी होती है वो भी इस हिसाब से सस्ती और बड़ी कच्ची बनाई जाती है। तो अब मैं इसको दोबारा से वाइंड नहीं कराऊंगा, बल्कि मैं नई कॉपर की मोटर परचेज कर लूंगा 2600 की। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर एक खालिस कॉपर से वाइंड हुई हुई नई मोटर वॉशिंग मशीन की परचेज करके लाया हूँ। और अगर मैं आपको इसको खोल के दिखाऊं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कि जैसे जैसे मैं इसकी वाइंडिंग को स्क्रैच करने की कोशिश करता हूँ तो नीचे से वही कॉपर का जो गोल्डन कलर है वो निकलता है, ना कि जैसा कि आपने दूसरी मोटर के अंदर देखा था कि उसके नीचे से वो एल्यूमिनियम का व्हाइट कलर, जिसको हम सिल्वर कहते हैं, वो निकलता था। तो यही निशानी है दोस्तों इसकी 1 नंबर कॉपर की वाइंडिंग होने की। आपकी जो मेन सप्लाई की फेज एंड वायर है जो सेपरेट है, इसके साथ आपने इसका एक जो है वो टर्मिनल इस तरह से टच कर लेना है और दूसरा जो टर्मिनल है वो बारी बारी आपने इसकी दोनों वायरिंग्स के साथ अटैच करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं दोनों वायर्स के साथ जब अटैच करता हूँ तो दोनों पे लाइट ग्लो करती है, दोनों पे बल्ब जलता है। इसका मतलब है दोस्तों कि ये जो नई मोटर मैं परचेज करके लाया हूँ इसकी दोनों वाइंडिंग्स बिल्कुल ठीक हैं, बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है। फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे सारे कनेक्शन जो है वो वॉशिंग मशीन की मोटर के कंप्लीट हो चुके हैं। और यहाँ पर मैंने टेपों वाला जुगाड़ लगाने के बजाय प्रॉपर कनेक्टिंग स्ट्रिप जो है वो यूज की है प्लास्टिक की। तो चलिए अब मैं मशीन को ऑन करके दिखाता हूँ। फाइनली दोस्तों अब इस वॉशिंग मशीन को ऑन करके टेस्ट कर लेते हैं कि क्या ये अब ठीक होगी है या नहीं। तो सबसे पहले मैं इसके सिलेक्टर स्विच को रख लेता हूँ 2 वे के ऊपर और अभी आप देखेंगे कि मैं टाइमर को घुमाता हूँ जैसे ही, तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसका जो चक है, इसकी जो मोटर है वो अब ऑटोमेटिकली एंटी क्लॉकवाइज घूमना स्टार्ट उसने कर दिया है। जो कि पहले आप देख सकते थे कि मोटर घूं घूं की आवाज़ के साथ कोशिश तो करती थी चलने की, लेकिन ऑन नहीं हो पाती थी। और अभी आप देख सकते हैं कि ये एंटी क्लॉकवाइज रुक के अब दूसरी साइड पे चलेगी। ये देखें, तो इसका मतलब है दोस्तों कि इसका जो फॉल्ट था वो बेसिकली मोटर के अंदर ही था, जिसको हमने एक नई मोटर से रिप्लेस करके बिल्कुल ठीक कर दिया है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको वॉशिंग मशीन की रिपेयरिंग के हवाले से ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसके अलावा भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आप इसी तरह से होम अप्लायंसेज रिपेयरिंग से रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो आप मेरा चैनल विजिट करें। और इसके अलावा आइंदा भी इस तरह की मालूमाती वीडियोज़ देखने के लिए मेरे इस यूट्यूब चैनल एजे इलेक्ट्रिक को करें सब्सक्राइब। इंशाल्लाह मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना रखिएगा बहुत सा ख्याल। खुदा हाफिज़।